बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज फिर नुकसान हो गया मेरा। प्लीज़ चैनल ਨੂੰ सब्सक्राइब फॉलो और शेयर करो। ए देखो सिल्की सिल्वर ਦਾ ਨਰ ਮੰਗਵਾਇਆ ਸੀ, ब्लैक क्रॉस ਦੇ ਵਿੱਚ 5 ਫਿੰਗਰ। किस्मत ਦੀ ਗੱਲ है कि वो भी बेचारा अज मर गया। पहले मेरे को फीमेल पई सी, जोड़ा आया सी, उन्हें च नर मर गया सी। ठीक है, माशाल्लाह अंडा टूट गया। माशाल्लाह मिली फ्लावर आया है, माशाल्लाह मिली फ्लावर आया है, चेक करो। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब फॉलो और शेयर कर दो माशाल्लाह, ताकि आने वाली वीडियो की मुकम्मल अपडेट मिल सके दोस्तों को। देखो माशाल्लाह, थैंक यू, शुक्रिया।